देखो मुकद्दस, मेरी बात मान लो, मोहित एक बहुत अच्छा लड़का है, तुम्हें उसका प्रपोजल एक्सेप्ट कर लेना चाहिए, क्योंकि वो तुमसे बहुत प्यार करता है, तुम्हें बहुत खुश रखेगा। तुम ठीक कह रही हो अमन, लेकिन ये सब मुमकिन नहीं है। क्यों मुकद्दस, अब क्या हो गया है? अब तो फारिस से रिश्ता भी खत्म हो गया तुम्हारा, अब क्यों तुम इस तरह कह रही हो? मुझे दादी की बातों से बहुत डर लगता है अमन। अगर मोहित के माँ बाप ने सच्चाई जानने के बाद इनकार कर दिया, मेरा भरम टूट जाएगा। ऐसा कुछ नहीं होगा मुकद्दस, मुझे मोहित पर पूरा भरोसा है, क्योंकि वो तुमसे सच्ची मोहब्बत करता है, कभी ऐसा होने नहीं देगा। तुम सब कुछ भूल कर सिर्फ सिर्फ मोहित की मोहब्बत पे भरोसा करो, वरना मेरी तरह अपनी मोहब्बत को हमेशा के लिए खो दोगी तुम। हाँ मुकद्दस, अपने प्यार को खोकर कभी भी कोई खुश नहीं रह सकता। मैं भी ऐसा को खोकर बहुत दुखी हूँ, इसीलिए चाहती हूँ कि तुम्हारी और मोहित के हिस्से में जुदाई का ये दुख कभी ना आए, लोग हमेशा खुश रहो। तुम कितनी अच्छी हो, काश मैं तुम्हारे लिए और भाई के लिए कुछ कर सकती। मैं जानती हूँ मुकद्दस, लेकिन हम नसीब से तो नहीं लड़ सकते, और मैं ये भी जानती हूँ कि असद तुम्हारी खुशियों के खातिर दादी और चाचू को भी कन्विंस कर लेगा, क्योंकि वो तुमसे बहुत प्यार करता है। देखो सजाद, मैं जो भी कर रही हूँ दोनों बच्चों की भलाई के लिए कर रही हूँ, इसलिए तुम भी जल्दबाजी में कोई फैसला मत करो, सुकून से अच्छी तरह सोच समझ लो, मुझे कोई जल्दी नहीं है। माजरत से अम्मा, लेकिन इसमें सोचने की कोई गुंजाइश ही नहीं है। शिराज, शिराज मेरी मुकद्दस के लायक ही नहीं है अम्मा। ऐसा मत कहो सजाद, वरना कभी कभी हमारे कहे हुए बड़े बोल हमें हालात के सामने बेबस कर देते हैं। अम्मा मैंने कहा ना, I'm sorry. मैं मानती हूँ शिराज थोड़ा लापरवाह और गैर जिम्मेदार है, अगर उसे कोई गलती हो गई है तो तुम बड़े बनकर उसे माफ कर दो। मुझे यकीन है शादी के बाद शिराज पे जिम्मेदारी पड़ेगी तो वो खुद ही संभल जाएगा। तुम तो जानती हो जवानी में इस तरह की गलतियां लड़कों से हो जाती हैं। अम्मा मैं हर चीज भूल सकता हूँ, हर चीज, लेकिन ये कभी नहीं भूल सकता कि शिराज ने मेरी मासूम बेटी पर झूठा इल्जाम लगाया था, उसके किरदार पर कीचड़ उछाली थी। मैं शिराज को तभी माफ करूंगा जब वो हम सबके सामने अपनी गलती की माफी मांगता है। सजाद, अरे सजाद मेरी बात तो सुनो सजाद।